हमारी दुनिया में कई अजीबोगरीब जानवर हैं जो दुनिया के प्रकृति नियमों का पालन नहीं करते हैं। क्योंकि जहां सामान्य जानवर अपने शरीर या सिर का कोई हिस्सा कटने के तुरंत बाद मर जाते हैं, वहीं इस दुनिया में कुछ खास जानवर भी हैं जो इन सब के बावजूद न केवल जीवित रह सकते हैं, बल्कि सामान्य जीवन भी जी सकते हैं। आज के वीडियो में हम कुछ ऐसे अद्भुत गुणों वाले जानवरों के बारे में बात करेंगे जिन्हें देखकर आप निश्चित रूप से चौंक जाएंगे। यह एक विशेष प्रकार का जापानी स्क्विड है जो जापान में बहुत आम तौर पर खाया जाता है, लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि यह मरने के 1 घंटे बाद भी जीवित रहता है। और इतना ही नहीं, बल्कि जब इसमें एक विशेष प्रकार की चटनी या नमक मिलाया जाता है तो ये तेजी से चलने लगता है। इसीलिए इसे हमारे यहाँ डांसिंग स्क्विड भी कहा जाता है। और यह इसकी विशेष प्रकार की तंत्रिका फाइबर संरचना के कारण संभव होता है। हर साल लगभग 6 लोग इसके कारण दम घुटने से मर जाते हैं। लेकिन फिर भी यह जापान में सबसे लोकप्रिय व्यंजनों में से एक है जिसे लोग किसी भी कीमत पर खाना चाहते हैं। डेडपूल जैसे सुपरहीरो के गुणों से आप सभी वाकिफ होंगे कि उसका शरीर कट जाने के बाद भी वो पहले की तरह फिर से विकसित हो सकता है, जो एक काल्पनिक महाशक्ति है। लेकिन फिल्म के अलावा असल में ये सुपर पावर एक जानवर में मौजूद है जिसका नाम सैलामेंडर है। यहां तक कि अगर उसके शरीर का कोई हिस्सा काटकर अलग कर दिया जाए तो भी वो उसे पहले की तरह पुनः उत्पन्न कर सकता है। इस जानवर की अद्भुत विशेषता को समझने के लिए इसके जीन की संरचना पर शोध किया जा रहा है, क्योंकि इसके जीन में मौजूद एम्ब्लॉक्स नामक एंजाइम इस विशेषता के लिए जिम्मेदार है जो इसके शरीर की गति को बढ़ाने में मदद करता है। इसमें न केवल अपने ऊपरी और निचले जबड़े बल्कि हृदय को भी विकसित करने की क्षमता होती है। वैज्ञानिकों को उम्मीद है कि प्रयोगशाला में इस एंजाइम का उत्पादन करने के बाद भविष्य में इसका इस्तेमाल इंसानों पर किया जाएगा, जिससे इंसान किसी भी गहरे घाव या शारीरिक ऊतक को एक बार फिर से विकसित करने में सक्षम हो जाएगा, और वो भी बिल्कुल पहले की तरह। लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है कि यह प्रक्रिया सफल होगी। रेड बुल जैसा छोटा दिखने वाला जीव वातावरण के अनुसार अपने आप को समायोजित कर सकता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि वे परमाणु युद्ध में भी जीवित रह सकते हैं, लेकिन हमारे सैंडल नहीं। लेकिन इनके बारे में सबसे आश्चर्य की बात यह है कि ये अपने सिर के बिना भी कई हफ्तों तक जीवित रह सकते हैं। और अगर वे मरते भी हैं तो सिर्फ इसलिए क्योंकि वे कुछ खा नहीं पाते। इसका कारण बहुत सरल है, क्योंकि उनके पास ब्लड प्रेशर का बड़ा नेटवर्क नहीं है, इसलिए उनके लिए ऑक्सीजन सप्लाई कोई मुश्किल काम नहीं है। जबकि वे खुद को साफ करने के लिए अपने विशेष एंटेना का उपयोग करते हैं। यही कारण है कि वे खुद को इतने हफ्तों तक बचा सकते हैं। कछुए की उम्र आमतौर पर 80 से 200 साल के बीच होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर कछुए का दिल उसके शरीर से अलग कर दिया जाए तो भी उसका दिल 5 दिनों तक जिंदा रह सकता है, क्योंकि इसके दिल की धड़कनों में शांतिदूत या नकली हृदय कोशिकाएं होती हैं, जिसके कारण इसका दिल की अनुपस्थिति में भी धड़कता रहता है। और यह विशेषता लगभग सभी सरीसृपों में मौजूद होती है। क्या आप जानते हैं कि आम दिखने वाली ये मक्खियां अपने सिर के बिना भी कई दिनों तक जीवित रह सकती हैं? और वे अपने शरीर की अनूठी संरचना के कारण ऐसा कर सकते हैं क्योंकि उनकी छाती में एक आरक्षित मस्तिष्क होता है और उनके चारों ओर प्रकाश को महसूस करने के लिए प्रकाश संवेदनशील कोशिकाएं उनके गुर्दे में मौजूद होती हैं जो उन्हें अपना रास्ता ढूंढने में मदद करती हैं, और इस प्रकार वे जीवित रह सकते हैं कई दिन। दोस्तों, इन सभी जानवरों के शरीर में उनके जीवित रहने के लिए एक अलग बैकअप होता है जो उन्हें हर तरह की कठिन परिस्थितियों में जीवित रहने में मदद करता है। तो आपको इस जानवर के बारे में सबसे चौंकाने वाला तथ्य क्या मिला? दुनिया में सांपों की कई जहरीली और खतरनाक प्रजातियां हैं जो न सिर्फ इंसानों को पल भर में मार देती हैं, बल्कि अपने जहर से हाथी को भी मार देती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिंदा रहने के साथ साथ मरने के कई घंटों बाद भी सांप बेहद खतरनाक हो सकते हैं? क्योंकि वाइपर या कोबरा सांप शिकारी को मरने के बाद भी काट सकते हैं। इनके सिर पर 2 छेद होते हैं जो इन्हें आसपास के वातावरण में गर्मी का एहसास कराने में मदद करते हैं। मरने के बाद भी इनका शरीर मजबूत रहता है, जिसके कारण ये दोबारा हमला कर सकते हैं। रैटलस्नेक या कॉटनमाउथ जैसे सांप का सिर शरीर से अलग होने के बाद भी किसी भी शिकारी के शरीर से उसके सिर में मौजूद जहर की थैली को हटा सकता है। और ठीक ऐसी ही घटना एक माली के साथ घटी जिसने एक रैटलस्नेक को मारकर उसका सिर धड़ से अलग कर दिया। लेकिन जब वो उसे फेंकने के लिए बाहर जाने लगा तो इस सांप ने इस माली पर हमला कर दिया, जिसके बाद इस माली को एंटी वेनम के 126 इंजेक्शन दिए गए और बड़ी मुश्किल से इसे बचाया गया। अन्यथा सांप को काटने के बाद एंटी वेनम का सिर्फ 1 इंजेक्शन दिया जाता है, जो एक आम आदमी के लिए काफी है। लेकिन इस सांप ने अपना सारा जहर इस माली के शरीर में डाल दिया था।
इसलिए अगली बार अगर आप किसी सांप को मारने के बाद उसके शरीर को काटे तो कई घंटों तक उसके पास नहीं जाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे लाइक करें और ऐसे अधिक जानकारीपूर्ण वीडियो के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं आपसे एक नए दिलचस्प वीडियो में मिलूंगा। तब तक आप अपना ख्याल रखें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।